तो हेलो गाइस, आज अपन लोग करेंगे टाइपिंग। देखें किसकी टाइपिंग कितनी आती है। आप लोग अगर करते हो टाइपिंग तो हमको बताना कमेंट बॉक्स में कितनी टाइपिंग आती है आप लोगों की। तो गाइस देख लो, हमारी तो 50 के समथिंग है, लेकिन एक्यूरेसी थोड़ी कम है, इसलिए कोई बात नहीं, लेकिन फिर भी ठीक है। देखो भाई साहब, ऐसे टाइपिंग किया करो।